अभिनेता गोविंदा के जुहू के घर के बाहर इस वक्त हम मौजूद हैं, जहां पर जुहू पुलिस कुछ देर पहले ही पहुंची थी और पुलिस की टीम जो है वो अब गोविंदा के घर के बाहर निकल रही है। आपको बता दें कि सवेरे से ही पुलिस जो है लगातार गोविंदा के घर पर पहुंच रही थी। इस पूरी घटना की जानकारी लेने में पुलिस लगी हुई थी और आपको बता दें कि क्राइम ब्रांच भी इस मामले की जाँच कर रही है कि आखिर गोविंदा को गोली कैसे लगी। हालांकि गोविंदा की तरफ से और परिवार की तरफ से ये साफ कर दिया गया है कि गोली गोविंदा को जो लगी है वो गलती की वजह से लगी है। गोविंदा जो है वो अपने जो उनके पास जो पिस्टल है 0.32 बोर की, वो पिस्तौल को वो अलमारी से सूटकेस में रख रहे थे। इसी दौरान जो पिस्टल है वो गिर पड़ा और गिरने के बाद गोली चल गई। कहा यह भी जा रहा है कि पिस्तौल का जो सेफ्टी लॉक होता है उसका एक हिस्सा जो है वो टूटा हुआ था और ये भी कारण माना जा रहा है कि जो पिस्तौल है वहाँ से गोली चली और गोली सीधे गोविंदा के पैरों में लगी। इसके बाद गोविंदा को उनके साथ मौजूद जो पुलिस के एक जवान थे, सिपाही थे, वो और उनके ड्राइवर उन्हें लेकर सीधे अस्पताल जाते हैं और अस्पताल में जाने के बाद डॉक्टर उनका ऑपरेशन करके सबसे पहले जो गोली लगी थी उसे निकाला जाता है और फिर गोविंदा को आईसीयू में शिफ्ट किया जाता है। अभी भी गोविंदा अंधेरी स्थित क्रिटिक केयर हॉस्पिटल के आईसीयू में है। अगले 24 घंटों तक डॉक्टर उन्हें ऑब्जर्वेशन पर रखेंगे और उसके बाद ही जब गोविंदा ठीक हो जाएंगे उसके बाद ही गोविंदा को डिस्चार्ज किया जाएगा। आपको बता दें कि पुलिस जो है वो ना सिर्फ घटनास्थल पर पहुंच रहे हैं, साथ ही जो लोग उस वक्त गोविंदा के साथ मौजूद थे, साथ ही जो परिवार के लोग हैं उनसे भी बातचीत पुलिस कर रही है और इंतजार कर रही है गोविंदा के ठीक होने का, जिसके बाद गोविंदा का भी स्टेटमेंट पुलिस रिकॉर्ड करेगी। अभिनेता गोविंदा के जुहू के घर के बाहर इस वक्त हम मौजूद हैं, जहाँ पर जुहू पुलिस कुछ देर पहले ही पहुंची थी और पुलिस की टीम जो है वो अब गोविंदा के घर के बाहर निकल रही है। आप बता दें कि सवेरे से ही पुलिस जो है लगातार गोविंदा के घर पर पहुंच रही थी। इस पूरी घटना की जानकारी लेने में पुलिस लगी हुई थी और आपको बता दें कि क्राइम ब्रांच भी इस मामले की जांच कर रही है कि आखिर गोविंदा को गोली कैसे लगी। हालांकि गोविंदा की तरफ से और परिवार की तरफ से ये साफ कर दिया गया है कि गोली गोविंदा को जो लगी है वो गलती की वजह से लगी है। गोविंदा जो है वो अपने जो उनके पास जो पिस्टल है 0.32 बोर की, वो पिस्तौल को वो अलमारी से सूटकेस में रख रहे थे। इसी दौरान जो पिस्टल है वो गिर पड़ा और गिरने के बाद गोली चल गई। कहा यह भी जा रहा है कि पिस्तौल का जो सेफ्टी लॉक होता है उसका एक हिस्सा जो है वो टूटा हुआ था और ये भी कारण माना जा रहा है कि जो पिस्तौल है वहाँ से गोली चली और गोली सीधे गोविंदा के पैरों में लगी। इसके बाद गोविंदा को उनके साथ मौजूद जो पुलिस के एक जवान थे, सिपाही थे, वो और उनके ड्राइवर उन्हें लेकर सीधे अस्पताल जाते हैं और अस्पताल में जाने के बाद डॉक्टर उनका ऑपरेशन करके सबसे पहले जो गोली लगी थी उसे निकाला जाता है और फिर गोविंदा को आईसीयू में शिफ्ट किया जाता है। अभी भी गोविंदा अंधेरी स्थित क्रिटिक केयर हॉस्पिटल के आईसीयू में है। अगले 24 घंटों तक डॉक्टर उन्हें ऑब्जर्वेशन पर रखेंगे और उसके बाद ही जब गोविंदा ठीक हो जाएंगे उसके बाद ही गोविंदा को डिस्चार्ज किया जाएगा। आपको बता दें कि पुलिस जो है वो ना सिर्फ घटनास्थल पर पहुंच रहे हैं, साथ ही जो लोग उस वक्त गोविंदा के साथ मौजूद थे, साथ ही जो परिवार के लोग हैं उनसे भी बातचीत पुलिस कर रही है और इंतजार कर रही है गोविंदा के ठीक होने का, जिसके बाद गोविंदा का भी स्टेटमेंट पुलिस रिकॉर्ड करेगी। वीडियो जर्नलिस्ट कामेश हल्दे के साथ पंकज मिश्रा, न्यूज नेशन, मुंबई। न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर खबरों की ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।